Good afternoon and welcome to the 36th National Games Gujarat. The match is between Services and Haryana. This is a quarter-final match, so the losing team will be eliminated. The referee is going in for the jump ball. This is the fourth match today where Team A B2 team of Pool A and A3 team of Pool B will be facing each other. Pool A B2 team will be Services and Pool B A3 team will be Haryana. And the ball goes off and the possession goes to Haryana. Good pass and failed to convert and failed to get the rebound. Services going in for the drive. And that's the score for Services. Services 2, Haryana 0. 9:34 remaining on the clock. Haryana seems to be a miscommunication there. Long pass and got the rebound. Again pass on the 3-point line. Jumper and missed the shot. Services getting the possession. Rotating the ball. Going in for the drive. Pass the ball. And a travelling violation is called on Services. Haryana will be getting the possession. And Services wants to initiate a full court press. 1 minute gone into the match. Services 2, Haryana 0. Ashish, what do you think? Haryana should make changes in this strategy or they should go forth as always? ये क्वार्टर फाइनल मैच है और दोनों टीम एक नए जोश के साथ इस मैदान पे उतरी हैं, इस कोर्ट पे उतरी हैं। फिलहाल बोट शॉट और आसानी से कन्वर्ट किया, बराबरी पर आती हुई दोनों टीम्स। आपको बता दें कि हरियाणा की टीम ग्रुप ए में थी और अपने ग्रुप में ये तीसरे स्थान पर रही। इन्होंने गुजरात को हराया और इन्हें केरल और तमिलनाडु ने शिकस्त दी थी, जबकि ग्रुप बी की अगर बात की जाए तो इसमें से सर्विसेज की टीम ने उत्तराखंड को हराया, कर्नाटक को हराया और पंजाब से इन्हें शिकस्त मिली थी। तो ये दोनों टीम्स अपने ग्रुप में संघर्ष के बाद आज इस नॉकआउट एनकाउंटर में आमने सामने हैं। सर्विसेज की अगर बात की जाए तो इसने देश को बड़े नाम दिए हैं बास्केटबॉल में और हरियाणा पूरे विश्व में जाना जाता है अपने खेल के लिए, अपनी पॉलिसीज के लिए और अपने शानदार खिलाड़ियों की बदौलत जिन्होंने देश का नाम रोशन किया। और सर्विसेज भी कुछ कम नहीं है। खास बात ये एक एक इन दोनों टीम के बीच जो एक सिमिलैरिटी है कि भारत को जो पहला गोल्ड मेडल मिला ओलंपिक्स में नीरज चोपड़ा की बदौलत, वो है हरियाणा के, लेकिन वो कार्यरत हैं सर्विसेज में। और सर्विसेज में अधिकतर जो प्लेयर्स रहते हैं वो हरियाणा राजस्थान के रहते हैं। फिलहाल अभी इस मुकाबले की बात की जाए तो 5-2 का स्कोर, हरियाणा ने बढ़त बना ली है 3 पॉइंट्स की। कॉम्बिनेशन की कमी, तालमेल की कमी। फुल कोर्ट प्रेस है, यानी कि शुरुआत से ही दबाव बना के रखना चाहते हैं खिलाड़ी। जहां उसका एडवांटेज रहता है वहीं डिसएडवांटेज भी रहता है। 3 पॉइंट्स के लिए अटेम्प्ट है, रिंग को चूमती हुई बॉल बाहर निकली, कोशिश अच्छी थी। ये पहला क्वार्टर है और लगभग 2.5 मिनट का खेल हो चुका है। हरियाणा की टीम
5-2 के स्कोर से आगे है इस मुकाबले में और आज एक बड़ा उलटफेर कर सकती है सर्विसेज को टीम की सर्विसेज की टीम को शिकस्त देकर यह मुकाबला अच्छा रहने वाला है शौर्य। That's right, Ashish, and Haryana scores once more, and the gap goes to 5, Haryana 7, services 2. 7 minutes into the match. Another attempt from the three, and that's in. Abhishek made a brilliant three before the whistle went off, and the score is Haryana 10, services 2, 6:54 remaining on the clock of this first quarter. Final 2 minutes of this fourth quarter. Services getting the possession. Lost the possession, and that's a shot clock violation close to it. Haryana going in, passing the ball. A little screen there. Trying to find an opening, deflected by services, got the possession back, and services successful in scoring and failed. Haryana going in, it's a 2-on-1 match. Can Haryana score? The answer is yes. With that, the score is 69, Haryana 81, services. Final 119 remaining on the clock. Seems to be a foul and a count. Rajan will be getting free throw. And that's a convert for Haryana. And that's 70 and 81. A 11 point game here. 113 remaining. Or at least 4 attempts can be made in this remaining time. Can Haryana cover up this score gap? Ashish. ये क्या 3 free throws मिलेंगे? जी हाँ, गलत तरीके से रोकने की कोशिश थी और अब खामियाजा भुगतना पड़ेगा. 70-81 का स्कोर है, 70-81. इस क्वार्टर फाइनल मुकाबले में हरियाणा 11 पॉइंट से पीछे है और 1 मिनट से कम का समय बचा हुआ है. अभी फ्री थ्रोज 3 है इनके पास. कितना मुश्किल रहेगा इनके लिए कन्वर्ट करना इस प्रेशर में. 81-71 का स्कोर. अमित 2 कन्वर्जन. आखिरी मिनट है ये, और अगर ये कन्वर्ट कर लेते हैं तो 8 पॉइंट्स पीछे रहेगी हरियाणा. ये भी कन्वर्ट कर लिया और टाइम आउट लिया गया है सर्विसेज के द्वारा. ज़रूरी था, आवश्यक था, और अब इनकी स्ट्रैटेजी यही रहेगी कि किस तरीके से समय को यूटिलाइज किया जाए. 24 सेकंड का जो समय है, 53 सेकंड्स में मिनिमम 3 अटेम्प्ट तो लिए जाएंगे, और अगर 3 अटेम्प्ट हरियाणा लेती है और तीनों कन्वर्ट होते हैं तब 9 पॉइंट्स हो जाएंगे. तो ये 81-73 का जो स्कोर है, 81-73 का, ये सर्विसेज के लिए थोड़ा चिंता का विषय है. हरियाणा अगर यहाँ से कमबैक करता है तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, लेकिन कुछ भी उलटफेर हो सकता है. ये राष्ट्र खेल हैं, 36 नेशनल गेम्स गुजरात में आयोजन किया जा रहा है इसका, और जो बास्केटबॉल स्पर्धा है ये भावनगर में खेली जा रही है. तो ये स्ट्रैटेजी अच्छी है, इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है. एक एक सेकंड बेशकीमती है. पोजीशन हरियाणा लेना चाहेगी, और इन परिस्थितियों में याद आते हैं वो लम्हे इस मुकाबले में जहां पर आप छोटी छोटी गलतियां करते हैं अटैक में, डिफेंस में, और ये स्वाभाविक था. फ्री थ्रोज अगर कन्वर्ट होते हैं तो बढ़त बनेगी, और हरियाणा आते ही 3 पॉइंटर्स के लिए अटेम्प्ट करेगा. कन्वर्ट हुआ, अंतर बढ़ा, 9 पॉइंट्स का डिफरेंस है अब.
और हरियाणा के पास पोजीशन आते ही वो थ्री पॉइंटर्स के लिए अटेम्प्ट लेंगे। ये योजना अच्छी है, इसके अलावा और कोई विकल्प नहीं है इस मुकाबले में वापसी करके जीतने का। दोनों कन्वर्ट हुए, पोजीशन हरियाणा के पास है और ये थ्री पॉइंट के लिए प्रयास करेंगे। ये अंदर आके अब अटेम्प्ट नहीं लेंगे, ये योजना होनी चाहिए, वही किया, कन्वर्ट हुआ और अब फुल कोर्ट प्रेस देखने को मिलेगी। फाउल भी कर सकते हैं ये, जी हाँ फाउल किया इन्होंने जानबूझ के। और एक बार फिर अब फ्री थ्रोज अगर कन्वर्ट होते हैं, दोनों कन्वर्ट होते हैं, एक कन्वर्ट होता है, हरियाणा की वही स्ट्रैटेजी रहेगी। सब्स्टिट्यूशन लिया गया हरियाणा के द्वारा, 83-76 का स्कोर है, 35 सेकंड बचे हुए हैं। कन्वर्ट किया आसानी से, अर्ली मूवमेंट थी, जी हाँ। एक फ्री थ्रो बचा हुआ है, 76-84 का स्कोर है, 35 सेकंड बचे हुए हैं, कन्वर्ट नहीं कर पाए, थ्री पॉइंटर का इंतजार। हरियाणा अपने बेस्ट शूटर को यूटिलाइज करना चाहेंगे, लेकिन ड्राइव करके अंदर गए, पोजीशन जा चुका है, फाउल देखने को मिलेगा। जैसे ही बॉल सर्विसेज के पास आएगी वैसे ही फाउल देखने को मिल सकता है। 25 सेकंड बचे हुए हैं और 8 अंक पीछे है अभी हरियाणा की टीम। जोगिंदर हैं टीम के सबसे अनुभवी खिलाड़ी, पिचासी पर पहुंची इनकी टीम, 76 है इनके विपक्षी के, 25 सेकंड बचे हुए हैं। ये आखिरी क्वार्टर है इस क्वार्टर फाइनल मुकाबले का, इस बार भी कामयाबी। तो 86-76, 10 पॉइंट की लीड हो चुकी है, टाइम आउट लिया, तो आखिरी 25 सेकंड, 10 पॉइंट्स का डिफरेंस है, 86-76 का स्कोर, हरियाणा पीछे है, सर्विसेज आगे है इस मुकाबले में। 3 पॉइंट्स की कोशिश, कामयाबी नहीं मिल पाई, पोजीशन सर्विसेज के पास, फाउल यहां पर देखने को मिलेगा और वही किया। फ्री थ्रोज की कोई चिंता नहीं है हरियाणा को, हिम्मत नहीं आ रही अभी भी उन्होंने, और फ्री थ्रोज को कन्वर्ट करने की जो कोशिश रहेगी उसमें कामयाबी मिलती है तो इनकी टीम के पास जो अंतर है वो ज़्यादा हो जाएगा। कन्वर्ट किया, 11 पॉइंट्स का डिफरेंस हो गया है, 87-76, 87-76। हरियाणा अब क्या करेगा, रिबाउंड लेके थ्री पॉइंटर के लिए प्रयास करेगा और सर्विसेज फुल कोर्ट प्रेस की बदौलत उन्हें जितना धीमा करेगा उतना उनके लिए एडवांटेज रहेगा, जितना ज़्यादा समय लेंगे ये। आखिरी 10 सेकेंड हैं, ये मुकाबला अब जा चुका है हाथ से, हरियाणा ने हार मान ली है, सर्विसेज को जीत मिलती हुई, लेकिन औपचारिकता बाकी है, समय समाप्त नहीं हुआ। और ये था वो आखिरी लम्हा जब सर्विसेज ने हरियाणा पर जीत दर्ज की, 87-76 के स्कोर के साथ, 80-76 रहा फाइनल स्कोर, सर्विसेज टीम ने अंतिम चार में अपनी जगह बना ली है इस 36वें नेशनल गेम्स में।